हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का अक्षवाट के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम समझेंगे सीबीएसई क्लास 10th की हमारा एक चैप्टर है जिसका नाम है टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग। इसमें दो पार्ट है चैप्टर में। जो पहला पार्ट है वो है हिज फर्स्ट फ्लाइट और सेकंड इसका पार्ट है द ब्लैक एरोप्लेन। तो आज की वीडियो में हम द ब्लैक एरोप्लेन स्टोरी को समझेंगे। क्या होता है इस स्टोरी में, एक बहुत ही अजीब सी घटना होती है, एक रहस्य वाली घटना है। इसको समझेंगे आज की वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। कहानी का नाम है द ब्लैक एरोप्लेन। क्लास 10th की ये स्टोरी है। ये कहानी एक पायलट के एक्सपीरियंस पर आधारित है। एक पायलट अपना ओल्ड डैकोटा एरोप्लेन उड़ा रहा होता है। वो पेरिस से इंग्लैंड जा रहा होता है। रात का समय होता है और आसमान साफ होता है। पायलट अपने घर जाकर फैमिली के साथ ब्रेकफास्ट करने के लिए एक्साइटेड होता है, लेकिन रास्ते में उसे बड़े काले बादल यानी कि स्टॉर्म दिखाई देते हैं या और बहुत तेज आंधी तूफान आ जाता है आसमान में। उसके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वापस लौट जाए या स्टॉर्म के बीच से प्लेन निकाले। वो रिस्क लेता है। वो स्टॉर्म के बीच में से यानी तूफान के बीच में से अपना प्लेन निकालने की कोशिश करता है और प्लेन को बादलों के अंदर ले जाता है। स्टॉर्म के अंदर क्या होता है, सब कुछ बिल्कुल अंधेरा हो जाता है, उसको कुछ नजर नहीं आता है। कंपास काम करना बंद कर देता है। रेडियो भी फेल हो जाता है। फ्यूल है वो बहुत ही कम बचा होता है। पायलट घबरा जाता है क्योंकि उसे लगता है कि वो क्रैश हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में प्लेन क्रैश होना एक बहुत ही आम बात होती है क्योंकि फ्यूल भी अब खत्म हो गया है। तभी होती है मिस्ट्री एंट्री। अचानक उसे एक ब्लैक एरोप्लेन दिखाई देता है। उस प्लेन का पायलट हाथ हिलाकर उसे फॉलो करने का सिग्नल देता है, यानी वो बोलता है कि आप मुझे फॉलो करो। वो बिना सोचे समझे उस ब्लैक एरोप्लेन को फॉलो करता है। कुछ देर बाद वो सेफली स्टॉर्म से बाहर निकल आता है और रनवे पर लैंड कर लेता है। जैसे ही वो लैंड करता है, ब्लैक एरोप्लेन गायब हो जाता है। अब सबसे बड़ा सरप्राइज ये होता है कि जब पायलट कंट्रोल टावर में जाकर लेडी से पूछता है कि दूसरा प्लेन कौन सा था जिसने उसकी मदद की, लेडी बताती है कि आसमान में उस वक्त सिर्फ एक ही प्लेन था और वो था इस पायलट का। रडार पर कोई दूसरा प्लेन नहीं था। पायलट हैरान रह जाता है। उसे समझ नहीं आता उसकी मदद किसने की, क्योंकि उसने तो रियल में देखा था कि कोई ब्लैक एरोप्लेन है जो उसकी मदद कर रहा है। यहाँ पर इस चैप्टर से रिलेटेड ये कुछ क्वेश्चंस है जिनको आप देख सकते हो, जो कई बार पेपर में पूछ लिए गए हैं। आप चाहो तो इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और अपने पास में रख सकते हो। कहानी में जो मेन थीम यही है कि एक मिस्ट्री क्रिएट करती है। मुश्किल वक्त में किसी अननोन शक्ति या भगवान जैसे कोई मदद या संकेत है। सेल्फ कॉन्फिडेंस और जो होप है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जैसी पायलट के पास में थी। ब्लैक एरोप्लेन पायलट की कहानी को तो बताती है, साथ ही साथ में हमें ये भी बताती है कि जिंदगी में अगर कोई व्यक्ति आशा से या कॉन्फिडेंस से कोई काम करता है तो उसका वो काम पूरा ही हो जाता है। कहानी एक रहस्य छोड़ देती है कि उसकी मदद किसने की। तो यहाँ पर हमारी ये वाली वीडियो कंप्लीट हो जाती है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको क्या लगता है कि उस दिन उस व्यक्ति ने किसकी मदद ली होगी, यानी वो ब्लैक एरोप्लेन किसने भेजा होगा? आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपने विचार बता सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो सीरीज में, तब तक के लिए खुश रहे, स्वस्थ रहे, जुड़े रहे एक्सवाट के साथ। जय हिंद, जय भारत।